नमस्कार दोस्तों, मैं कमलेश शर्मा आज आपके साथ कनेट फैमिली व्लॉग में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे और अपने घर में स्वस्थ होंगे। तो बड़ी मम्मी ये क्या है? ये आज सायर साजी है और जो हम राखी बांधते हैं वो आज निकाली जाती है और ये कहीं मतलब पानी के पास छोड़ी जाती है। और इसमें ये मक्की भी होती है, आज मक्की भी चढ़ाई जाती है। हाँ, मक्की नया साल मान लो, नई फसल। हाँ जी, नई फसल हाँ, के लिए ये वहाँ पे पानी के पास छोड़ी जाती है और थोड़ा सा देवते के लिए रखा जाता है, जो रोट वगैरह बोलते हैं। थोड़ी जैसी शक्कर ये भी चढ़ाई जाती है, सब कुछ। और आज ये राखी पानी के पास छोड़ी जाती है। हाँ जी, और आज से कहते हैं लोग कि सारे त्योहार शुरू हो जाते हैं जी। सो अब इन्हें बड़ी मम्मी पानी के पास ले जा रहे हैं, तो अब आप ले जा सकते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारा कल्चर। आज साजी के दिन वाला ये सारी राखियाँ खोली गई है। राम से जैसे चला हेलो जी। ओ देखो टायर के नीचे है। रॉकी चल, रॉकी हो गया, अब निकल और बाय कर दे। रॉकी चल, हेलो बे साथ ही चला। हेलो जी, गुस्सा रहा इसको। मेरे को इसका बड़ा शौक है गाड़ी में बिठाने का। देखो ना, आराम से चलाना है, सुनो कहीं टायर के सची वे। ये देखिए आगे भी खड़ा हो रहा है। घर को जा पारे, घर को जा पारे। घर को जा, चल ना, चल घर को, उतर लो, चल परे को, चल जा। नीचे आंटी भी होने नीचे फोन कर ले। नहीं चलाओ तो फास्ट, तू इतना ही तेज दौड़ा। निकल निकल निकल, चल चल चल, निकल जा, निकल जा।
देखो देख नीचे, ओफ कितना क्या बढ़िया। क्या होटल है ये। होटल होगा ये शायद। व्यू देख तो कहूँगा ना। और टॉप पे देख पार घर, सबसे टॉप पे देख बादलों की छाया भी तो देखो। है ना? नोटी खड्ड, नोटी खड्ड। कहाँ पे? पूरा था ये ना। अब हम मंदिर से घर की तरफ जा रहे हैं। साडी गड्डी। पापा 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 और ये क्यूट सी गुड़िया, वल्ले वल्ले। ले लो भाई फोटो ले लो क्यूट सी गुड़िया की। उसके बाद पनीर डालेंगे इसमें। मुंह में पानी आ गया देखते ही देखते। देखो अच्छी लगती है शिमला मिर्च की सब्जी, नहीं तो फिर हल्की सी पक गई है ना। सो अब सो ये है पनीर। तो पनीर इसके बीच डाल देंगे जैसा कि आप देख रहे हैं, और अब इस चीज़ को मिक्स कर देंगे। और ये हम शाम को खाएंगे जो कि बड़ी ही टेस्टी होगी। देखने को इतनी अच्छी लग रही है, जब खाएंगे तो कितनी अच्छी होंगी। मजाक चल रहा है। नहीं, ये मजाक हो रहा है। मजाक हो जाएगा। चलो अब इसमें ये हो गया ना, जो बनो है ना। अब थोड़ा सा इसमें अच्छे से हम मम्मी की भाषा में लाड़ लगाएंगे और इधर की पूरी लैंग्वेज में छेड़ो छेड़ो छेड़ा लगेगा इसमें। ठीक छेड़ा तो बोला चलो छेड़ा लाड मिक्स। लाड़ अच्छे से। सो आप देख सकते हैं क्या टेस्टी सब्जी बनी है। मुंह में पानी आ गया लेकिन मैं रह चुकी हूँ फिलहाल किस चीज़ से? अमरूद से। ये पूछिए ना। इतनी अमरूद इतनी कुकड़ी खा के
लो जी, ये हमारा शिमला मिर्च और पनीर तैयार। अब क्या चावल? ये चावल हमारे रेडी। हाँ जी, और चावल। ये और ये कड़ी हमारी रेडी, जिसमें फाइनल तड़का लगा था अभी जो हमने कड़छी में लगाया था। तो बस